friends, welcome to my channel. My channel name is Blog with Poonam and I am Poonam. सर्दियाँ आने वाली है और मौसम में काफ़ी बदलाव भी आ रहा है। ऐसे बदलते मौसम में छोटे बच्चों के साथ सर्दी, खांसी, जुकाम, गले में खराश जैसी प्रॉब्लम आना शुरू हो जाती है। स्पेशली जो न्यू बॉर्न बेबी होते हैं उन्हें इस चीज़ से बहुत प्रॉब्लम होती है। जब बच्चों को खांसी, सर्दी, खराश आना गले में शुरू हो जाती है तो उन्हें बहुत ही दिक्कत महसूस होती है और बहुत ही अनकंफर्टेबल फील करते हैं। स्पेशली न्यू बॉर्न बेबी के साथ ये तो बहुत ही बड़ी दिक्कत होती है कि हम उन्हें ट्रीट कैसे करें। बड़े बच्चों के साथ तो क्या है कि हम उन्हें मेडिसिन दे सकते हैं, डॉक्टर को दिखा सकते हैं, कई रेमेडी है उनके लिए जो हम उन्हें यूज कर सकते हैं। उनमें दिक्कत कहाँ आती है? न्यू बॉर्न बेबी के साथ। न्यू बॉर्न बेबी को आप कोई भी रेमेडी ट्राई नहीं कर सकते और ना ही कोई मेडिसिन ऐसे ही दे सकते हैं। तो जो ट्रीटमेंट मैं आपको बताने वाली हूँ ये एक होम रेमेडी है। इसे आप न्यू बॉर्न बेबी, चाहे वो बच्चा आपका 2 दिन का ही क्यों ना हो, 7 दिन का ही क्यों ना हो, 15 दिन का ही क्यों ना हो, आप उसके साथ ये बिल्कुल निष्फिकर होकर ट्राई कर सकते हैं। जब मुझे इस रेमेडी के बारे में पता चला था तब मेरा बेटा बहुत छोटा था, तब मैंने इस रेमेडी को यूज किया था उसके ऊपर। ये तब भी बहुत इफेक्टिव हुआ था और अभी भी उसे ऐसी सर्दी, खांसी, गले में खराश, बार बार खांसी आने जैसी दिक्कत होने लगी। तो मैंने ये रेमेडी उसके साथ ट्राई किया और इसके बहुत ही अच्छे रिजल्ट आए। तो मुझे लगा क्यों ना ये एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर किया जाए, क्योंकि सर्दियां आने वाली हैं, बदलते मौसम बच्चों के साथ ये दिक्कत बहुत ही आती है। तो हर पेरेंट्स को मदद मिलेगी इससे। तो ये मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। इसे आप कह सकते हैं ये एक ही रामबाण उपाय है जिससे कि आपको बहुत हेल्प होगी आपके बच्चे की सर्दी खांसी में। इस रेमेडी को बनाने के लिए जो आपको इंग्रेडिएंट्स चाहिए है, इसके लिए आपको चाहिए है 1 चम्मच घी और आधा चम्मच सेंधा नमक। सेंधा नमक जो फास्ट में हम यूज करते हैं वो वाला नमक चाहिए है। इसे बनाने के लिए क्या करना है, तड़का पैन को गर्म करना है, उसमें 1 चम्मच घी डालना है। घी जब मेल्ट हो जाए तो उसमें ये आधा चम्मच सेंधा नमक डाल के इसे मिक्स करना है। ध्यान रखिए कि इसे जलाना नहीं है, बस 2 सेकंड के लिए इसे मिक्स करना है ताकि घी अच्छे से मेल्ट हो जाए और ये नमक है उस पर मिक्स हो जाए। जब आपस में अच्छे से मिक्स हो जाएंगे तो गैस का फ्लेम बंद कर देना है और इसे हमें एक बोल में निकाल लेना है। देन इसके बाद इसको हमें रूम टेम्परेचर पे लाना है। इसे बिल्कुल ठंडा नहीं करना है, हल्का कुनकुना ही रखें। हल्का कुनकुना ही रहेगा, जब ये रहेगा रूम टेम्परेचर पे आ जाएगा तो आपको इसे बच्चे की बॉडी में लगाना है। बच्चे की बॉडी में बोले तो बच्चे के चेस्ट में, बैक में, गले में, बच्चे के पैर के तलवों में, इस तरीके से हम विक्स अप्लाई करते हैं उस तरीके से इसे अप्लाई करना है। बच्चे के फेस के एरिया में नहीं करना और बच्चे के हाथ और हथेलियों पे भी नहीं लगाना है इसे, क्योंकि बच्चे अक्सर क्या होता है हाथ को अपने मुंह में डालते रहते हैं तो उन्हें दिक्कत होगी। इसलिए बच्चों के हथेलियों पे और हाथ में उसे नहीं अप्लाई करना और फेस वाले एरिया पे भी उसे अप्लाई नहीं करना है। और इसके बाद एक चीज का ध्यान और रखना है, इसे आप रात में लगाएं तो ज्यादा बेस्ट होगा। रात में ही अप्लाई करें। अगर आप जैसे उन्हें दिन में अप्लाई करते हैं फिर उसके बाद बच्चे अगर फर्श में चलने लगेंगे तो उनसे सर्द गर्म होने लगेगा, जिससे उनकी सर्दी ठीक नहीं होगी बल्कि थोड़ी और बढ़ने लगेगी। तो इसे लगाने के बाद बच्चे को ढक करके सुला देना है। आप देखेंगे कि आपको 1 दिन में ही इसका काफी फर्क समझ में आएगा। इसे आप लगातार 1-2 दिन ट्राई करें तो पूरे तरीके से बच्चे की सर्दी, खांसी, गले की खराश, ये सारी दिक्कत, परेशानियां आसानी से ठीक हो जाएंगी। इसे आप 0 महीने से लेकर के 2 इयर्स तक के बच्चों के साथ अप्लाई कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा रामबाण उपाय है और ये एक बड़े बुजुर्गों के द्वारा बताई गई होम रेमेडी है। इसे आप जरूर ट्राई करें। आई होप आपको मेरा वीडियो पसंद आए और ये रेमेडी आपके लिए बहुत हेल्पफुल हो। तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिएगा, जिससे कि और भी अच्छे अच्छे वीडियो मैं आपके साथ शेयर करती रहूं। थैंक यू सो मच। बाय बाय।